यार यार क्या सुबह सुबह मुसीबत। हाँ रुक रहे हैं सर, कल ही मिले थे ना। हैं सर कल आप ही थे आगे में। लाइसेंस वाइसेंस सब है सब। हाँ आगे पुलिंडा वाली सड़क के पास। कल शायद आप ही थे। क्या देखा होगा? फेस दिखाओगे तब याद आएगा। हाँ फेस तो कैसे दिखेगा हेलमेट में? हेलमेट में पता नहीं चलता। हाँ 4 व्हीलर में था नहीं। सौरभ सिंह। अरे तो पता नहीं चलता ना कि कौन अंदर है कौन नहीं। आपने शायद ये भी पूछा था, आपने शायद ये भी पूछा था कि 4 व्हीलर चलानी आती है कि नहीं। अच्छा हाँ। याद आ गया। हाँ, याद आएगी। पता क्या होता है हेलमेट सबका अलग अलग है। हाँ कौन है जब देखो तो सेम बोलते हैं तो वो तो भाई देख रहे हैं। अब आपने पूरा कवर कर रखा है मास्क लगाकर। कहाँ जा रहा हो आज? ऐसे ही घूमने थोड़ा सा। कहाँ तक? आगे दुगड्डा तक। याद दिला देगा वो हारों का। हाँ ठीक है सर। शरकत देख के ना थोड़ा पहचान लिया था मैंने कि सर तो वही लग रहा है। इनोवा भी वही। हाँ इन्होंने पता क्या करा, इन्होंने कहा डॉक्यूमेंट है डीएल है। मैंने कहा हाँ सब चीज़ है। उन्होंने बोला चल फिर भी डीएल दिखाई दे। मैंने कहा लो सर नाम क्या है? सौरभ सिंह। फिर उन्होंने बोला 4 व्हीलर चलानी आती है? मैं कहा नहीं सर। फिर उन्होंने बोला कि लाइसेंस के लिए बना। फिर मैंने बोला कि सर नहीं थोड़ी थोड़ी आती है। हमने तुझे पीछे से लगाया था ना, यहीं पे तो खड़े थे वो, कॉलिंग पे थे जिस टाइम। तो भाई हमने कल क्या करा, हम जा रहे थे दुगड्डा साइड को, तो इसकी बाइक भी थी, उसकी कोई डॉक्यूमेंट वगैरह नहीं है, मेरे तो सारे थे। तो हमने क्या करा कि हम दो बंदे थे दोनों बाइक में, तो हमने कॉलिंग पे लगा दी ठीक है फ़ोन। उसके बाद हमने बोला कि आगे पुलिस होगी तो हम देख लेंगे और तुम्हें बता देंगे कॉलिंग पे। तो आगे यही सर थे, तो इन्होंने हमें रोका। उससे पहले हमने उन्हें बोल दिया था कि पुलिस है पुलिस है पुलिस है। ये दूसरे रास्ते से कट मार के आ गए थे फिर। तो अपना काम तो बन गया था। तो गाइस पानी देखो बिल्कुल चाय के कलर का हो रखा है। चाय लवर के लिए थोड़ी सी फीलिंग। जिसको चाय पीनी है, जिसको चाय पीनी है कमेंट करो। भाई यमराज आ गए सुबह सुबह यार। फिर तो पुलिस वाला खड़ा भी था तब भी मैं नमकीन ही खा रहा था। वो बोल रहा होगा कि हाँ यार इतने कॉन्फिडेंस से नमकीन नमकीन खा रहा बंदा तो मतलब सब कागज़ होंगे। ये तो होता है ना कि अगर कोई डॉक्यूमेंट नहीं है हमारे पास तो हमारी फट जाती है, शकल से ही पहले दिख जाता है। जैसे उस दिन फट गई थी मेरी यार। हाँ। कुछ भी नहीं था ना मेरे पे यार, कोई तो दिक्कत। अबे तो तेरी एक दिक्कत थोड़ी है। तभी तो बोल रहा हूँ तू ना साइलेंसर लगवा ले भाई, जब वैसे भी पुलिस से बच के चलना ही है। हाँ। नहीं तो साइलेंसर भी लगवा ले। और साइलेंसर से मुझे याद आया, एग्जॉस्ट की बात चल रही है गाइस। हाँ एग्जॉस्ट, साइलेंसर नहीं एग्जॉस्ट, उससे तो लाउड हो जाती है आवाज़। नहीं हाँ। साइलेंसर होता है आवाज़ कम करने के लिए, और हम लगा देते हैं एग्जॉस्ट। तो आज ना एक छोटी सी प्रॉब्लम के बारे में डिस्कस करेंगे। वैसे छोटी सी प्रॉब्लम तो नहीं है, मेरे लिए काफ़ी बड़ी है। वो है एग्जॉस्ट से रिलेटेड। तो मेरा एग्जॉस्ट ना अजीब सी आवाज़ कर रहा है, जैसे दो मेटल ना आपस में वाइब्रेट हो रहे होंगे, टकरा रहे होंगे, तो ऐसी कुछ आवाज़ आ रही है। आप खुद नोटिस करो। अभी एक अचानक से आ रही है वो आवाज़, पता नहीं क्या मूड है, कभी आ रही कभी नहीं आ रही। तो गैस हल्का फुल्का नोटिस कर रहे होंगे तो यार आवाज़ तो आ रही है। देखो, और इसका ना एग्जैक्ट पता नहीं चल रहा है यार कि ये कहाँ से आ रही है, साइलेंसर से आ रही है या फिर इंजन हेड से आ रही है। ये नॉलेज तो मुझे 2 चीज़ों की है बस, कि ये आवाज़ या तो इंजन से आ रही है, हेड से, ऊपर से, नीचे से नहीं, और दूसरी या फिर ये आ रही है एग्जॉस्ट से। तो यार मैंने यूट्यूब पे वीडियो देखी कई लोगों की, मैंने आइडेंटिफाई करने की कोशिश करी कि आवाज़ आ कहाँ से रही है। इसका हेड होता है ना, उसमें एक टेपेट होते हैं, तो लूज़ हो गए होंगे। तो यार इसको क्रॉस करते हैं पहले। हाँ तो गाइज मैं क्या कह रहा था कि ये ना आवाज़ 2 जगह से आ रही होगी, या तो इंजन के हेड से, जो वहाँ पे टेपेट होते हैं, आपको फ़ोटो में दिखा दूँ तो टेपेट होते हैं, तो वो लूज़ हो गए होंगे, तो वो वाइब्रेट कर रहे हैं, उस वजह से भी हो सकता है। और दूसरा कि ये जो साइलेंसर है ना, एक लेयर इसकी बाहर की होती है, एक लेयर उसके अंदर भी होती है, ठीक है। तो वो ना बैंड पे लूज़ हो गए होंगे, वो भी क्या बोलते हैं कि वो भी ना आपस में वाइब्रेट हो रहे हैं, टकरा रहे हैं, तो उस वजह से भी हो सकता है। तो इसका मैंने सॉल्यूशन देखा साइलेंसर वाले का,
तो इसमें था कि बाहर वाली लेयर पे दो तीन छोटे छोटे छेद करने हैं और अंदर वाली लेयर के साथ उसे वेल्डिंग कर देना है। तो वो तो यार मुझे बहुत बेकार लगा, क्योंकि उससे ना लुक बहुत ही ज़्यादा गंदी हो रही है। और दूसरा टेपेट है, वो तो कोई बात नहीं, वो तो ज़्यादा मेजर इशू है नहीं। तो मैं कह रहा था जो इंजन का हेड है ना, वो नॉर्मली एक कैप सी होती है हेड पे, तो वो निकाल के उसके अंदर टेपिट होते हैं, तो उनको हल्का हल्का सा टाइट करना है तो वो सही हो जाएगा, उसमें ज़्यादा कोई दिक्कत नहीं है। मगर अगर इसमें हो गया ना साइलेंसर में, तो फिर यार मुझे साइलेंसर में बहुत ज़्यादा दिक्कतें आने वाली है, क्योंकि ना उससे लुक बहुत ज़्यादा गंदा हो जाएगा उसका। और लुक गंदा होगा तो फिर भाई उससे बढ़िया तो मैं साइलेंसर चेंज कर लूँ, नया वाला लगवा लूँ। और उससे भी बढ़िया कि मैं आफ्टर मार्केट एग्जॉस्ट लगवा लूँ पूरा बैंड पाइप के साथ। तो ये तीसरा ऑप्शन मुझे ज़्यादा अच्छा लग रहा है अगर एग्जॉस्ट की दिक्कत हुई तो। पर कोई नहीं, डू कमेंट डाउन। बट डू कमेंट डाउन क्या हो सकता है भाई, आपको कितनी नॉलेज है। तो ये तो रही एक मेजर प्रॉब्लम। मेजर इसलिए आएगी क्योंकि भाई 5 साल होने वाले हैं, और 5 साल में ना सबसे छोटी मोटी दिक्कतें तो आती रहती है, लेकिन ना सबसे बड़ी दिक्कत मेरे लिए यही है। और ये हुआ पता कैसे, मैंने कब नोटिस करा, मैं गया था एक दिन पुल पे, ठीक है, मैं पुल पे गया और बाइक ज़्यादा वार्म नहीं थी, तो भाई लोगों ने कहा कि भाई एक व्हीली मार दे, तो मैंने ना एक व्हीली मार दी। तो उसके बाद से मैंने ये नोटिस करा कि इससे आवाज़ आ रही है इंजन से यार, तो हो सकता है उसकी वजह से जाली वाली फट गई होगी भाई। अब आई डोंट नो उसके अंदर क्या क्या रहता है, कैटेलिटिक कन्वर्टर तो शायद BS6 में आता है, लेकिन उससे पहले का मुझे पता नहीं है कि BS4 में क्या क्या सीन है, क्योंकि अंदर दिखता नहीं है यार साइलेंसर के अंदर ना। साइलेंसर का इशू भी मैं पहली बार फेस कर रहा हूँ। सो गाइस ये कुछ हमने जुगाड़ कर दिया है फ़ोन अटकाने के लिए। दूसरा एंगल से हम शूट करेंगे अभी थोड़ा सा। तो यार बहुत जुगाड़ लगाना पड़ा, ये बिल्कुल रोबोट सा लग रहा है यार मुझे। तो चलो देखते हैं कैसा रहता है ये एंगल। ओबे वाइब्रेट कितना हो रहा बताओ यार। मैं बोल रहा एक हाथ मेरा ऐसा क्यों लग रहा है, हवा सी लग रही है एक हाथ पे। अबे कहाँ जा रही है। तो यार एक चीज़ तो सही हो गई, ये ना वाइज़र के नीचे आ गया है, तो इससे क्या होगा कि विंड ब्लास्ट थोड़ा सा कम लगेगा, और अगर गिरेगा ना तो पहले यहीं गिरेगा। बाकी यार खड्डे वड्डे में रिस्क तो लूँगा नहीं। देखो वाइब्रेट कितना हो रहा है ये। वाह, आज ना ज़्यादा लीन करने से फट रही है भाई सच्ची में, क्योंकि ना सड़क बहुत गीली हो रखी है और स्लश मड पानी वगैरह वगैरह। भैंस की नाक, भैंस की टाट। तो स्पीड आज 100 नहीं हो पाएगी। कितनी जा रही है टॉप स्पीड, ओए गड्ढे नहीं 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 नहीं, गड्ढों में बिल्कुल आराम से भाई, फ़ोन का रिस्क नहीं ले सकता मैं। हम EMI वाले हैं भाई। नहीं मतलब EMI वाले तो नहीं है, लेकिन ऐसा भी थोड़ी यार कि तोड़ फोड़ देंगे, क्या केयर ही नहीं करेंगे बिल्कुल भी। यहाँ पे एक चीज़ बहुत गंदी है यार, बताऊँ क्या चीज़, ये चीज़। आंटी को जाने देते हैं पहले, क्योंकि ना आंटी को पानी में जाना पड़ेगा, नहीं तो अगर हम। वाइड एंगल कैसा लग रहा है बता देना इसको। वाइड एंगल बहुत मस्त, ऑसम, ब्यूटीफुल। अरे चचा जरा देख के, 4 टायरों से चल रहे हो यार तुम तो। यमराज आ गया, यमराज। ये यमराज है यहाँ पे रोड। हाँ यार यमराज। अबे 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 ये क्या है, सवारियाँ ठेके पे उतर रही है क्या। अच्छा, आई एम अ राइडर प्रोवाइडर, ब्रिंग क्या तो, ब्रिंग माई हिप गर्ल, आई विल ब्रिंग माई फायर, आई एम नेम किस टाइम। भाई इतने तगड़े ब्रेक सिर्फ फ़ोन की वजह से मारे मैंने। बाकी अपनी पाँचों की आवाज़ ना, ओए भाई आपने वहाँ पे मर्द देखा नहीं भाई, बिल्कुल उम्मीद नहीं थी उससे, क्योंकि ना मैं 2-4 दिन पहले भी आया था तो वहाँ पे बिल्कुल क्लियर था सड़क। मेरी तो भाई 4 हो गई थी, 4। वैसे भी आज ना मैंने नी गार्ड, एल्बो गार्ड कुछ नहीं पहना यार। बिना ग्लव्स के जो ग्रिप आती है ना हैंडल पे, वो ज़्यादा अच्छी रहती है यार, क्योंकि ना ये कौन से है प्रो राइडर, पता नहीं कौन से वाले ग्लव्स है, लेकिन
इनमें ग्रिप ज़्यादा अच्छी नहीं आ रही है। गाड़ी कहाँ है बे? लुक एट द व्यू मैन। Look at the lean man. के जिदा तैथों साथ मंगे वे साडे ओदे ना जुदाई होई है। तो गाइस चलते हैं, पता नहीं अभी क्या हो गया, अभी नहीं आ रही वो आवाज़। ये वही है, इसकी वजह से ना साला वो देख ना समझ, इसकी वजह से ना बस पे ठुक गया था उस दिन में यहाँ पे, सच्ची में। बस आगे से बस आ रही थी, यहाँ से मैं जा रहा था, ठीक है, बस पे ध्यान था उसका पूरा का पूरा। मैं उधर को आ रहा था, मैं जा रहा था, टायर के नीचे आ गया था, मैंने यूं करके कट मारा, इधर को नहीं इधर को, यूं करके कट मारा और बस के आगे चला गया था। तो अपनी मोटो जीबी रोड तो हो गई ख़त्म, लेकिन यार जो मैं आपको दिखाना चाहता था ना कि एग्जॉस्ट जिन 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 की आवाज़ आ रही थी कुछ, तो वो ना अभी नहीं हो रहा भाई, पता नहीं क्यों नहीं हो रहा यार। तो जैसे होता है ना कि बाल वाल सेट करो तो सेट होते नहीं है, और फिर जिस दिन नाई के पास चले जाओ भाई, इतनी आराम से सेट होते ना उस दिन कि क्या ही बताऊं। और मैकेनिक के पास जाते हैं जब हमारी गाड़ी सही मतलब स्टार्ट नहीं होती, मैकेनिक के पास जाते हैं, गाड़ी स्टार्ट हो जाती है। तो कुछ वैसा ही सीन है, आज इसकी कमी बताने आया तो आज हो ही नहीं रही वो दिक्कत भाई, पता नहीं क्यों, लेकिन बाद में कभी होगी ना तो मैं रिकॉर्ड करके बीच में ऐड कर दूंगा क्लिप को। तो चलो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट अपकमिंग इंटरेस्टिंग व्लॉग में। तो गाइस ये व्लॉग कैसा लगा यार, और कमेंट करके ज़रूर से बताना। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट अपकमिंग इंटरेस्टिंग व्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।